कुछ नहीं लाडले, विनोद के घर आया था यार, विनोद के पापा से ट्रिप के बारे में बात करने के लिए, क्योंकि जब भी हम ट्रिप में जाते हैं सबसे ज्यादा एक्साइटमेंट विनोद की रहती है, लेकिन एंड वक्त में जाके ना कर देता है। मैंने सोचा आज जाते हैं, तो मैंने अंकल से बोला, अंकल ने बोला हाँ हाँ ले जाओ, आपका ही तो दोस्त है, ले जाओ, बाकी इससे पूछ ले तो ये जाएगा ये नहीं। भाई इसको अंदर वाले रूम में ले गए और आवाजें तुम सुन ही रहे हो। बाकी अभी आके कह रहा है कि भाई मैं नहीं जा रहा, मेरे को कोई इंपॉर्टेंट काम आ गया। अब समझ में आया लाडले तू क्यों नहीं जाता। बाकी हम तो जा रहे हैं लाडले, हम सारे बदमाश जाएंगे, मौज करेंगे, बाकी तेरे को फोटोज भेजेंगे मेरी जान।